Hello everyone, welcome to Startup Grind chapter Okhara, Pakistan. First of all, I would like to tell you what is Startup Grind. Startup Grind is a entrepreneur community which is around the globe, like about 650 cities in all over the world. And what they are doing, they are just trying to increase the love between the entrepreneurs and between the society, and they are just trying their level best to make beautiful connections for making everyone a best entrepreneur in their own area. And they are connecting the investors, the good persons, the persons who have a good experience in their life, so they can share on this platform with you all guys. So today it's really honor for us that with us is a beautiful personality from your own city, a very nice entrepreneur, a good businessman, and I would like to welcome, please give a big hand for Waqar Faiz. So, how are you? How are you feeling today? I feel very good and very thankful to you, Imran. Acha, sabse pehle, it's an international and global event, but because our attendees mostly they are from Okhara, and Okhara is not a highly educated place. So Waqar bhai, main aapse guzarish karna chahunga ki sabse pehle aap doston ko aaj ke program ke wale se aur apni thodi si mehnat ke wale se baat karenge. Pehle Startup Grind ke bare mein aap kya kehna chahenge? Imran bhai, bahut shukriya aapka ki aapne mujhe mauka diya bolne ka. Ek acha platform hai entrepreneurs ke liye, jo kuch jinhone kuch kiya ya jo kuch karna chahte hain उनके लिए. और एक स्मॉल सिटी के अंदर एक बहुत अच्छा स्टेप लिया आपने. आपके इस एफर्ट को मैं सलाम पेश करता हूँ, और बड़ी अच्छी एफर्ट है आपकी. अल्लाह ताला आपको इसका अजर दे मज़ीद. और जो है मज़ीद जो नए हमारे यंगस्टर्स हैं, जो आने वाले लोग, उनके लिए जो है बहुत अच्छा ये प्लेटफॉर्म है, या उनके लिए एक नई चीज़ है. Now we also have to take some questions which is very important for the event. As you are now a very famous personality of Okhara and almost Punjab, because your branches are all over Punjab, they are working very extraordinary, very nice performance doing by the product, the quality, and the response from the market is so good. So what kind of hurdles you face? First of all, the real thing is a businessman who has faces some difficulties and hurdles. So can you just give us some points which you find in your whole journey of your business? Some hurdles like labor. The big hurdle in a business, and the second one, और डिपार्टमेंट्स, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स. स्टार्ट ऐसा हुआ था, हम लोग शुरू से ही फूडी थे. कुछ दोस्तों का एक ग्रुप था जो फूडी थे, और हम लोग मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स का जाते थे, और मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स का खाना बड़े शौक से हम लोग खाते थे. तो हम लोगों का एक घर के अंदर हम लोगों ने एक कह रहे हैं कि एक गार्डन था, वहीं पर हम बैठ के पिज़्ज़ा वगैरह और फास्ट फूड मंगवाते थे. तो उसी के अंदर हमें एक आइडिया आया कि क्यों ना हम ये एक होम किचन से हम स्टार्ट करें, जो कि फर्स्ट टाइम उकाड़ा के अंदर था, और बाकी शहरों में था, चल रहा था, लेकिन एज प्रॉपर नहीं चल रहा था. तो उसके अंदर हमारे जो था पिज़्ज़ा, उसकी प्राइस हम लोग कम रखें, बाकी जो लोगों को कॉस्ट आ रही है, ओवर हेड एक्सपेंसेस आ रहे हैं, उनकी कॉस्ट ज़्यादा है, लेकिन हमारी कॉस्ट इस लिहाज से कम हो जाएगी, और लोग हमारा जो है वो पसंद करेंगे पिज़्ज़ा. हमारा आइडिया ये था. तो जैसे हमने इस आइडिया पर काम किया, और वाकई वो बड़ा इफेक्टिव हुआ. इस आइडिया के साथ साथ जो था कि लोगों को हमने एक नया टेस्ट दिया जो उकाड़ा के अंदर पहले नहीं था. एक ट्रेडिशनल इटालियन पिज़्ज़ा चल रहा था, हम लोगों ने इटालियन की जगह एक नया पिज़्ज़ा मुतारफ़ करवाया, जो एक वाइट सॉस, जो हमारी सिग्नेचर सॉस है, उसके साथ, जो पहले उकाड़ा में नहीं था, अदर सिटीज़ में चल रहा था, लेकिन लोगों ने उस ट्रेंड को बहुत पसंद किया. तो जैसे उन्होंने पसंद किया, तो हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह जो बिज़नेस था हमारा वो बढ़ता गया. तो उस बिज़नेस के अंदर कुछ चीज़ें ऐसी आई कि कुछ लोगों ने हमें सिखाया. उसके अंदर हमारा कोई होम किचन का एड्रेस नहीं था. तो एक मुझे एक दिन कॉल आई, एक टीचर की, सिटी स्कूल के टीचर थे, उनकी कॉल आई कि यार आप लोग किधर हैं, हम लोग आपको देखना चाहते हैं कि आप लोग किस जगह बैठे हुए हैं.
अगर आपने हमें कुछ चीज़ इसके अंदर पिज़्ज़ा के अंदर डाल के खिला दी तो हमारे लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। तो उस चीज़ को मैंने बहुत सोचा और वो मेरा टर्निंग पॉइंट था वहाँ पे, जब हमने सोचा कि यार ये चीज़ हमारी नेगेटिविटी में चली जाएगी और ये जो कोई भी बंदा बात कर रहा है ये लोग हट जाएंगे, हमसे दूर हो जाएंगे। फिर मैंने पहला ट्रेंड दिया उखाड़ा के अंदर लाइव किचन का, जो पहले नहीं था। लाइव किचन हम एक बहुत शॉर्ट सी स्पेस के अंदर हम लोग लाइव किचन लेके आए, तो वहाँ पे लोगों का अल्हम्दुलिल्लाह जो था रश बढ़ना शुरू हो गया, लोग गाड़ियों के अंदर बैठ के पिज़्ज़ा खाना शुरू हो गया। फिर लोगों की डिमांड आनी शुरू होगी कि हम लोग जो हैं वो आपका बैठ के पिज़्ज़ा खाना चाहते हैं, हम फाइन डाइनिंग करना चाहते हैं। जो अल्हम्दुलिल्लाह फाइन डाइनिंग पहले भी सेल्फ सर्विसेज थी उखाड़ा के अंदर, फाइन डाइनिंग कोई नहीं थी उखाड़ा के अंदर, वो भी ट्रेंड पहला मैं लेके आया फाइन डाइनिंग के अंदर पिज़्ज़े का। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर इस तरह स्टेप बाय स्टेप करते करते हम लोग जो है पिज़्ज़ा ऑनलाइन यहाँ तक पहुँचा। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी जो रनिंग में पिज़्ज़ा ऑनलाइन की 3 ब्रांचें हैं और 4th ब्रांच हमारी दीपालपुर में इंशाल्लाह वेरी सून ओपनिंग में है। आउटस्टैंडिंग। द पर्सन हु इंट्रोड्यूसेस फर्स्ट टाइम लाइव किचन इन योर एरिया, सो व्हाट डू यू थिंक ऑल गाइस, इज दैट वाज अ परफेक्ट आइडिया, दे डन ग्रेट जॉब, आर यू थिंक दैट वाज नॉट गुड? से विद योर क्लैप। इट्स 100% ट्रू, आपने जो काम किया लाइव किचन का आइडिया मुतारफ कराने के बाद और आपकी प्रोडक्ट्स में भी जान रही। और ये बड़ा मुश्किल होता है कि आप कोई फूडीज के अंदर, क्योंकि हर इंसान का टेस्ट बड़ा ही डिफरेंट है और एक इंसान को वही चीज़ अच्छी लग रही होती है, दूसरे को वही चीज़ समझ नहीं आ रही होती, तो आपने इस सबके दरमियान सबको इक्वल कैसे कर दिया, किस तरह सबको अपना टेस्ट पसंद करवाया? सर ये जो था कि हम लोग उसके अंदर डिफरेंट फ्लेवर्स लेके आए, बेसिकली था कि सबके जो फ्लेवर्स होते हैं वो मिलते जुलते होते हैं। इटालियन के अंदर सभी फ्लेवर्स जो हैं मिलते जुलते हैं। अब हम लोगों ने एक उसका ट्रेंड बनाया कि हम लोग 3 माह बाद एक नया फ्लेवर लॉन्च करेंगे। रिसेंटली हमने एक फ्लेवर लॉन्च किया है 15-20 दिन पहले। तो इस तरह से हमारे कस्टमर पर ऑप्शन होती है कि वो एक बंदा जो है हमारा स्पेशल खाना चाहता है, दूसरा हमारा कोई और पिज़्ज़ा खाना चाहता है, इस तरह उनके पास ऑप्शन हम लोगों ने काफ़ी दे दी कस्टमर्स को। तो आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि सब लोगों की पसंद एक जैसी नहीं है और अभी भी हमारे हमसे कई लोगों का इख्तलाफ है, हमारे जो है पिज़्ज़ा अक्सर लोगों को पसंद नहीं आता। सो अब ऐसे लोग जो पाकिस्तान में अगर इसको ब्रांड को करना चाह रहे हैं, अगर ये पिज़्ज़े की अपनी ब्रांड खोलना चाह रहे हैं या इस तरह का बिजनेस आना चाह रहे हैं, तो आप उनको क्या मशवरा देंगे कि कौन से ऐसे 5 एलिमेंट्स हैं जिनको वो लाजमी करें? सर अपने अंदर वो ये सेल्फ कॉन्फिडेंस जो होता है वो शुरू से ही अपने अंदर रखें कि वो कुछ भी कर सकते हैं। ये कभी मत सोचें कि वो कुछ नहीं कर सकते, वो पहली चीज अपने एक इरादा बना लें कि हमने ये चीज करनी है और वो कर सकते हैं। और जो हमारा दूसरा आ जाता है कि आपको आपने लेबर के ऊपर डिपेंड नहीं करना, अपने आप पे ही आपने डिपेंड करना है, आप ने खुद से ही काम करना है। कोई भी काम करें फर्स्ट ऑफ ऑल आपको वो काम आना चाहिए या आप वो काम सीखें, उसके बाद आप स्टार्ट करें। किसी के कंधे पे रख के या किसी के सहारे पे आप काम नहीं करें, आप खुद से आपको वो काम आना चाहिए, चाहे वो पिज़्ज़े का है, चाहे वो अदर फास्ट फूड है, कोई रेस्टोरेंट है, चाहे वो आप कैफे का है, कि उसके अंदर जो आप ब्लैकमेलिंग्स होती हैं आपकी लेबर की या आपकी शेफ्स की वो ख़त्म हो जाती हैं अगर आपको खुद काम करना आता है। इवन कि मैंने खुद जब पिज़्ज़ा ऑनलाइन स्टार्ट हुआ मैं खुद बाइक के ऊपर जो है वो डिलीवरी देता हूँ, रहा काफ़ी अर्से में बाइक के ऊपर मैं डिलीवरीज दी, उसके अलावा आज भी मैं किचन के अंदर जो है वो काम करता हूँ। और जो थर्ड चीज़ आ गई, वो थर्ड चीज़ ये है कि आप अपना जो जितना बजट है जो बजट अपना लगा रहे हैं किसी चीज़ को बनाने के ऊपर, उसका 50% आप उसके बैकअप पे रखें जो उसको आपने रन करना है, जिसके लिए आपने रन करना है। और उसके ऊपर ये है कि आपकी जो कॉस्ट है आप ये ना सोचें कि आपने 50% लगा लिया है और इसी के अंदर कमाई मेरी शुरू हो जाएगी एक माह बाद, तो मैं इसी कमाने से ही मैं अपना जो सर्किट चलाएंगे, ये गलत बात है। तकरीबन कोई भी बिजनेस है फूड रेलिवेंट वो 6 ले जाता है। 6 तक आपको कोई अर्निंग नहीं होती, 6 तक आपने पैसे उसके ऊपर लगाने होते हैं, जो आपने 50% बचा के रखा है वही आप उसके ऊपर करें, उसके ऊपर खर्च करें। अक्सर आपने देखा होगा 90% जो रेस्टोरेंट्स हैं पाकिस्तान के अंदर वो पहले साल बंद हो जाते हैं, उनकी मेन रीज़न ये होती है हम सारा पैसा उठा के तो रेस्टोरेंट के ऊपर लगा देते हैं, उसके बाद हमारे पास बैकअप के लिए कुछ नहीं बचता। फिर क्या करते हैं, हम मटेरियल कॉस्ट को कम करना शुरू कर देते हैं, जब मटेरियल कॉस्ट कम होती है कस्टमर्स आपके ख़राब होना शुरू हो जाते हैं।
जब आपके कस्टमर खराब होते हैं, नहीं यार ये जब नया नया आया था उस वक्त तो बड़ा अच्छा था, अब इसने कम कर दिया, उसकी रीज़न ये होती है कि उसकी कॉस्ट पूरी नहीं हो रही होती, उसके ओवरहेड एक्सपेंसेस जो हैं वो पूरे नहीं हो रहे होते। तो इसलिए मेरा मशवरा ये है कि आप 50% जो है वो अपना जो है वो बैक पे रखें और 50% से आप जो है बिजनेस करें। और जो पाँचवा है, पाँचवा जो एक रीढ़ की हड्डी होती है आपकी एडवर्टाइजमेंट, इस टाइम सोशल मीडिया जो है सबसे आपकी मजबूत एडवर्टाइजमेंट है। मेरी आप एडवर्टाइजमेंट देख लें पिज़्ज़ा ऑनलाइन की, कभी आपको फ्लैक्स लगी नज़र नहीं आएगी रोड के ऊपर, कभी आपको मेरा होर्डिंग बोर्ड्स लगा नज़र नहीं आएगा, कभी मेरी एड जो है केबल टीवी पे चलती नज़र नहीं आएगी। मैं सिर्फ सोशल मीडिया को यूज़ करता हूँ और सोशल मीडिया के जरिए ही मैं बहुत अच्छे मुझे चीज़ें मिल जाती हैं कि आपसे क्वेश्चन आंसरिंग भी कर लेते हैं। आपकी फ्लैक्स लगी हुई है रोड के ऊपर, आपसे कोई क्वेश्चन नहीं पूछ सकता, सोशल मीडिया के ऊपर आप जवाब भी दे सकते हैं, उसके आप प्राइसेस हर चीज आपसे बंदा शेयर कर लेता है। एग्जैक्टली द बेस्ट पॉइंट हियर इज एडवर्टाइजिंग, द न्यू मेथड ऑफ एडवर्टाइजिंग व्हिच ही हैज अडॉप्टेड, इट्स रियली अमेजिंग। एंड हिज आइडिया बिफोर दैट इज ही इज नॉट इन द फ्लेक्सिंग मटेरियल आर द बिग बिलबोर्ड्स ऑन द रोड अदर साइड एंड द बीसाइड द रोड, बट ही इज फोकसिंग ऑन द सोशल मीडिया, बिकॉज द पॉइंट इज व्हेन यू हैव डन the advertising of this level just like on the billboard on the roadside or somewhere, so no one can communicate with you, no one can ask questions about you that how your product is, how we can contact you, but the social media ad, the social media campaign, the digital advertising material and the digital advertising style which he has adopted, it's really amazing and good, and it's really you can say that these are the main points which makes a businessman successful in the future, and keeping in view the time, the scenario, the area, the exact what we can say, just like we say the air is going where the wind blows, so we have to take a look on the society, how the society will attract with you. So social media campaign is the best element which he has used. Social media ki campaign ke zariye inka sabse bada ek jo point aur answer ye tha ki inko log baqaida uske bare mein question puch sakte the, agar ye flexes lagate ya banners lagate ya wo brochures dete to usse rabta na kar sakte, social media ke upar foran se unko question karte hain aur foran se uska jawab milta hai, isliye inki ye best strategy thi, iske liye clap honi chahiye. तो वकार भाई आप मजीद क्या ऐसा एलिमेंट जो एक कुछ लोग कहते हैं कि ये जो टर्निंग पॉइंट के बाद एक दफ़ा फिर मुझे एक ऐसा धचका लगा, और कुछ होते हैं कि उस धचके के बाद सडनली उसको ब्रेक कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं, लेकिन माशाल्लाह आपने उखाड़ा में तजर्बे के बाद आपने दूसरे शहरों में भी ब्रांचेस को ओपन किया, और लाहौर जैसी ब्रांच या लाहौर जैसा सिटी जहाँ पर सर्वाइवल बड़ा मुश्किल होता है वहाँ पर भी आपने ब्रांच को बना दिया, तो ये कैसे हुआ? इमरान भाई, कुछ लोगों का विजन होता है पैसा कमाना और कुछ लोगों का विजन होता है कि एक नाम कमाना, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा विजन जो है मैं नाम ही कमाना चाहता हूँ, पैसा ऑटोमेटिकली बंदे के पास आना शुरू हो जाता है जब आप नाम के पीछे भागते हैं। तो जब हमने ट्रेंड देखा उखाड़ा की, माशाल्लाह अवाम ने बहुत इसको पजीराई दी, बहुत लोगों ने पसंद किया, तो हम एक आइडिया आया कि यार क्यों ना हम उखाड़ा से बाहर निकलें, उखाड़ा से बाहर लोगों को अपना टेस्ट दें। जब हमारी उखाड़ा के बाद जो सेकंड ब्रांच थी वो साथ ही जो अपना छोटा सा शहर है रेनाला खुर्द में थी, तो वहाँ पे भी लोगों ने इसको बहुत पसंद किया। सेम हमारा इटालियन पिज़्ज़ा नहीं था, मैंने जैसे पहले बात कर चुका हूँ इटालियन नहीं था, इटालियन सेट के हम लोगों ने जैसे ही पिज़्ज़ा दिया तो लोगों ने इसको इस टेस्ट को बड़ा पसंद किया, तो वहाँ पर भी लोगों का अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हमें रश मिला। तो उसके बाद हमें फिर सोच आई कि कुछ लोग हमारे दोस्त ऐसे थे कि जो लाहौर से बिलोंग करते थे, वो लाहौर से पिज़्ज़ा स्पेशली हमारा खाने के लिए आते थे, तो उन्होंने हमें फोर्स किया कि यार आप क्यों नहीं आप लाहौर आ जाते। तो काफ़ी चीज़ें हम सोचनी पड़ी, हमें काफ़ी देर सोचता रहा, एक बिग सिटी है और एक बहुत बड़े कंपटीटर्स का सामना हमें करना पड़ेगा लाहौर जैसे शहर के अंदर, जो कि एक फूड के अंदर पाकिस्तान में फूड के अंदर जो है माना जाता है लाहौर जैसा शहर। तो उसके लिए हमने काफ़ी सोचने के बाद हमारे अपने अंदर जो कॉन्फिडेंस था कि नहीं यार हमारा पिज़्ज़ा काम नहीं है किसी से, तो हमने फिर लाहौर में ओपन कर दिया। जैसे हमने लाहौर में ओपन किया तो स्टार्टिंग में हमें कुछ हर्डल्स ऐसी आई, कुछ लोगों को नहीं पसंद आया, एक हटके था, इटालियन लोग खा रहे थे लेकिन जब इन्होंने ये पिज़्ज़ा खाया तो उनको कुछ लोगों को पसंद नहीं आया। तो जैसे ही टाइम गुजरता गया तो हम डिसार्ड नहीं हुए, बिल्कुल नहीं हुए,
क्योंकि वो एक कम्युनिटी है आज भी जिनको हमारा पिज्जा पसंद नहीं है, कुछ ऐसी कम्युनिटी है 5 से 10%, तो जो बाकी 90% हम लोग उनका वेट करते रहे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग 6th से 7th मंथ में लाहौर जैसे शहर में भी सक्सेसफुल हो गए और हम लाहौर जैसे शहर में अब सेकंड ब्रांच ओपन करने का भी सोच रहे हैं। जबरदस्त। The person who started his business from a very small city, but the thing which he was believing that his connection with his product was very strong. He was in a good kind of confidence that my product is not loser. And the other thing, the most attractive thing, that the customer demands for the same product which they have to travel from their big city to the small city, and when they are on the holidays, so they're taking their pizza, their product. So they was just connecting a lot, and they give them away. The customer calls himself that please come at my area, so this area should be more perfect and more beautiful. So he was in difficult, he was having a lot of troubles. He was thinking that when I was moved to the big city, big expenses and big difficulties and big hurdles and a lot of challenges. But when he taken this decision and he opened his branch, after that branch, now he is willing to open another branch in Lahore. So this is a great honor for your city Okhara, that the person who belongs from your own hometown and he is opening branches all over Pakistan. So we now must have to appreciate him and we must have to pray for him that may Almighty Allah gives him more success and he have to get more higher from the branches, from the business, and to launch it in international market, inshallah. And is bare mein baat bhi karte hain ke being Pakistani, jab aapko काम करने में मजा आता है तो आपका पाकिस्तान के लिए आप इंटरनेशनल मार्केट की तरफ रुख करने का कुछ सोचते हैं, कुछ ऐसा सोचते हैं कि बाहर की दुनिया को भी कुछ अपनी प्रोडक्ट दिखाई जाए? इमरान भाई, अक्सर हमारा जहन बनता है कि हम निकलें, लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान, हम लोग पाकिस्तान को सबसे पहले कवर करेंगे। वो इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि हम 5 साल के अंदर जो हम है पंजाब को हम लोग कवर कर जाएंगे इंशाल्लाह, हमें अल्लाह ताला से बड़ी उम्मीद है। तो इंशाल्लाह एक दिन आएगा कि हम पूरे पाकिस्तान को कवर करके उसके बाद हम इंशाल्लाह जो है आउट ऑफ कंट्रीज भी हम अपनी ब्रांचेज जो हैं वो ओपन करेंगे। ज़बरदस्त। अच्छा, एक बड़ी ज़बरदस्त सी बात आपसे गुफ्तगू के दौरान जो मैंने इसको पिक किया है वो ये है कि जब आपने उकाड़ा में अपना पिज़्ज़ा ओपन किया तब बहुत सारी पिज़्ज़ा की दुकानें थी, ऑलमोस्ट तकरीबन कितनी दुकानें थी जब आपने पिज़्ज़ा शॉप ओपन की? 13 ऑलमोस्ट 13, एक अच्छे ब्रांड्स भी जिसके अंदर शामिल थे और एक 13 रेस्टोरेंट्स थे। देयर वाज ऑलमोस्ट 13 फूड, व्हाट कैन वी से, फूड स्टेशंस और जस्ट वी कैन से द फूड, द सेम फूड प्रोडक्ट व्हिच ही वाज गोइंग टू लॉन्च, देयर वाज ऑलरेडी 13 ब्रांचेस ओवर द सिटी, बट ही ओपन एंड ही सक्सेसफुल। व्हाई, क्या वजह थी जो आप कामयाब हुए और वो कामयाब नहीं हो सके? फिर वही बात करूंगा इमरान भाई कि हम लोगों ने इटालियन स्टाइल से हटके हम लोग आए, हमारा एक स्टाइल डिफरेंट था, हम लोगों ने एक चीज़ ऐसे मुतारफ़ करवाई थी जो पहले ऑलरेडी उकाड़ा के अंदर मौजूद नहीं थी, पहले से मौजूद नहीं थी, जो हम लोगों ने मुतारफ़ करवाई। उसके अंदर कुछ सर्विसेज थी, हम लोगों ने होम डिलीवरी जो है सर्विसेज को बहुत बेहतर किया बाकी लोगों की निस्बत, बाकी लोग होम डिलीवरी ना होने के बराबर थी कर रहे थे। एक और एलिमेंट था जो हमारी गुफ्तगू में आपने बताया था कि जब आप ओवन लेने के लिए निकले थे तो वो जी एक वो था, एक स्टार्टिंग में था वो चीज़ हमारी थी कि जब हम लोग मशीनरी लेने के लिए जब हम लोग गए, ओवन लेने के लिए गए, तो हमें वहाँ पे जाके पता चला कि एक्चुअली जो पिज़्ज़ा ओवन है वो ये पिज़्ज़ा ओवन है जो बाकी अदर ब्रांचेस यूज़ कर रही हैं, वो पिज़्ज़ा ओवन नहीं है, वो केक बेकिंग ओवन्स है जिसके अंदर टेस्ट में टर्निंग पॉइंट। यहीं पे मैं आप सब दोस्तों को लाना चाह रहा था कि जब बिजनेस कामयाब क्यों होता है, एक कारोबार बेहतरीन कारोबार क्यों कहलाता है, जब भी आप किसी भी इलाके की कोई ऐसी चीज़ जो वहाँ पे पहले से नहीं होती उसको क्रिएट कर देते हैं तो वो बन जाता है वहाँ का टर्निंग पॉइंट। तो यहाँ पे क्या हुआ कि जब वकार भाई ने अपना पिज़्ज़ा लॉन्च करना चाहा तो उस वक़्त जो पिज़्ज़े वहाँ पे बनते थे, उस इलाके में क्रिएट होते थे, उसमें वो जिस चीज़ में तैयार किए जाते थे वो बेसिकली एक ओवन जो था वो
केक के लिए नहीं था, वो पिज्जा के लिए नहीं था, वो केक का ओवन था, केक ओवन था। तो इन्होंने, और आपको भी दिल यही करता था कि पिज्जा हम ऑर्डर करें तो पिज्जा ही आए, जी ये दिल करता जी, था बिल्कुल यही दिल करता था। और जब हम लोग स्टार्टिंग में हम लोग वो बातें कुछ छोड़ गए, जब हमने स्टार्ट किया तो हम लोग जब ओवन लेने गए तो हमारे पास बजट था ओनली 3 लाख। तो जब हम लोगों ने जाके उधर देखा तो ओवन ही हमारा 3 लाख का आया, हमारे पास और कोई बजट ही नहीं बच रहा था। तो मेरे साथ दोस्त थे कि ये क्या कर रहे हो, 3 लाख का सिर्फ ओवन ले रहे हो, तो उनके करना है तो इसी के साथ करना, नहीं तो हम लोगों ने नहीं करना। तो मैं अब सबको बात, हम लोग जो स्टार्टिंग थी हमारी, मेरी स्टार्टिंग सिर्फ 4.5 लाख रुपए से थी, जो मैंने पिज्जा ऑनलाइन को स्टार्ट किया और वो सिर्फ 4.5 लाख रुपए से स्टार्ट किया था। और हम लोगों ने जब ओवन ले लिया तो हमारे पास फिर से पैसे नहीं बचे, तो उसके अंदर मेरे फादर ने मेरी फिर हेल्प की, तो 1.5 लाख रुपया उन्होंने मुझे बाकी सामान लेने के लिए और बाकी हमें जब चीजें चाहिए थी तो उसके लिए हमें उन्होंने प्रोवाइड किया। तो हम लोगों ने तकरीबन 4.5 लाख रुपए से एक होम किचन में जो है वो पिज्जा स्टार्ट किया। तो उसके अंदर चीजें वही आती थी कि हमारा पिज्जा क्यों हिट हुआ, हमारा पिज्जा एक अच्छी सर्विसेज, जो हमारी होम डिलीवरी की सर्विसेज थी, तेज तरीन सर्विसेज थी होम डिलीवरी की, और जो यूनिक टेस्ट था उसकी वजह से जो अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारा पिज्जा है वो कामयाब हुआ। जबरदस्त। तो यहाँ पे मैं एक कंक्लूजन मैसेज जो है इनकी स्टोरी से वो आप सब दोस्तों के साथ शेयर करना चाहूँगा कि एक कामयाब एंटरप्रेन्योर वही होता है जो अपने इलाके का मसला हल करता है और उसको जल्द अज जल्द वो सारी चीज़ें प्रोवाइड कर देता है जो उसको पहले से फैसिलिटेट नहीं कर रही होती मार्केट। तो इन्होंने अपने इलाके में पहले तो असल पिज़्ज़ा देना शुरू किया और उसके बाद उसको लोगों की रसाई तक जो है ना उसको पहुँचाया, और इसलिए ये कामयाब बिजनेसमैन बने। वकार भाई, क्या मैसेज देना चाहेंगे आप पूरी दुनिया के नाम? मैसेज सभी दोस्त जो यंगस्टर्स हैं हमारे, उनके नाम यही होगा कि आप हमेशा जॉब के पीछे नहीं भागें, अपने बिजनेस, अपने जो आपके अंदर एबिलिटीज हैं, आप सब कुछ कर सकते हैं, उसके लिए आप करें, मेहनत करें। आप एक नया आइडिया लेके आए जो कि पहले नहीं होता, आपके एरिया में नहीं होता, आपके जो आप सोच रहे होते वो नहीं होता, वो उस आइडिया को आप आगे लेके चलें, कामयाबी इंशाल्लाह आपके कदम चूमेगी। और कभी भी जॉब के लिए, मैं मेरी अपनी जाती राय है कि मैं, मुझे शुरू से ही जॉब पसंद नहीं थी और मैं जॉब नहीं करना चाहता था। तो अगर जैसे ये जब अपना बिजनेस आप करेंगे तो उसके अंदर जो है आपको बहुत सारी चीज़ें एक नई सीखने को मिलेंगी और बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी जो आपको जॉब के अंदर हासिल नहीं होंगी। जॉब के अंदर सिर्फ आप किसी के लिए काम कर रहे होते हैं, अगर आप 1 लाख रुपए पे ले रहे हैं तो आप उसको 5 लाख रुपए का काम करके दे रहे हैं। तो जब आप अपना बिजनेस करेंगे तो उसके अंदर जो कुछ कर रहे हैं वो अर्निंग जो कुछ भी होगी वो आपकी ही होगी। तो मेरा यंगस्टर को ये मशवरा है कि जब भी आप करें तो अपना बिजनेस जो है वो आप स्टार्ट करें। थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया।